अगर किसी को कफ कोल्ड हो जाए यानी सर्दी जुकाम हो जाए तो इसको कलर थेरेपी से ठीक किया जा सकता है। इसके लिए आपको क्या करना है कि जो हमारा लेफ्ट हैंड है, इसका जो ये थंब है, इसमें आप ऑरेंज कलर लगाना है आपको। इसका जो लोकेशन है, ये लाइन है, इसके जस्ट नीचे में इस तरह से यहाँ लगाना है, इस तरह से। और ये जो लाइन है, इसके जस्ट ऊपर में इस तरह से लगाना है। इस तरह से अब आप ऑरेंज कलर लगा देते हैं तो आप देखेंगे कि अब जल्दी ही कफ कोल्ड से आपको आराम मिल जाता है। तो थैंक यू सो मच। आप स्वस्थ रहें, अपना ध्यान रखें।